बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी ज़ोर क्वालिटी के साथ हाज़िर हूँ। आज बड़ा दिलचस्प टॉपिक लेकर आया हूँ और ये टॉपिक है सेहत के हवाले से। अक्सर आपने ये सुना होगा दूसरे लोगों से कि मेरी सेहत मेरा साथ नहीं देती है, और बज़ाहिर बड़े फ़्रेश नज़र आ रहे हैं, हर काम कर रहे होंगे, लेकिन उनकी ज़ुबान के ऊपर एक ही जुमला रहता है कि मेरी सेहत जो है वो ठीक नहीं, सेहत मेरा साथ नहीं देती। देखते हैं कि तमाम ज़ोडिक साइंस जो हैं वो कैसे हैं। बुर्ज हुमल एरीज़ की अगर बात की जाए तो एरीज़ वाले अफराद उस वक्त ये जुमले का इस्तेमाल करते हैं जब वाकई उनकी सेहत ठीक ना हो। हर वक्त उनकी ज़ुबान पे ये जुमला नहीं रहता कि मेरी सेहत ठीक नहीं है, बल्कि बीमार होकर भी बहुत सारे काम कर रहे होते हैं ये लोग। बुर्ज सौर टॉरस की अगर बात की जाए, अगर इनको कोई बीमारी 6 साल के बाद भी आनी है तो ये तसव्वुर में ला कर के 6 साल के बाद मैंने बीमार हो जाना है, तो ये पहले ही कह देते हैं कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है। ये चीज़ों से जान छुड़ाते हैं ये कह कर के मेरी ना सेहत ठीक नहीं। सबको बताएंगे मुझे फ्लू हुआ है, मुझे खांसी आ रही है, रात को मुझे नींद नहीं आई। बुर्ज जौज़ा जमनाई की अगर बात की जाए तो जमनाई वाले कहते हैं कि जी हमारी सेहत ठीक नहीं है, लेकिन काम भी सारे कर रहे होते हैं, और लोग इनको देख देख के हैरान होते हैं कि जनाब एक तरफ आप कह रहे हैं आपकी सेहत ठीक नहीं, दूसरी तरफ आप सारे वो काम कर रहे हैं जो तंदुरुस्त इंसान करता है। बुर्ज सरतान कैंसर की अगर बात की जाए तो कैंसेरियंस जो हैं ये इस जुमले से डरते हैं कि मेरी सेहत ठीक नहीं है। बीमार भी होंगे तो बताएंगे ही नहीं किसी को कि मेरी हेल्थ ठीक नहीं है। बुर्ज असद लियो की अगर बात की जाए तो लियो वाले अफराद इनकी हेल्थ अगर ख़राब हो जाए तो तब ये बताते हैं कि मेरी सेहत ठीक नहीं है, और इनको बीमारियां भी बड़ी शाहाना किस्म की होती हैं जो आम नॉर्मली हर इंसान को नहीं होती, और अपनी बीमारियों से लड़ना ये बखूबी जानते हैं। बुर्ज सुमला वर्गो की अगर बात की जाए तो वर्गो वाले अफराद ये भी कहते हुए पाए गए हैं कि मेरी सेहत कुछ मेरा साथ नहीं दे रही, लेकिन फिर भी मैं ये काम कर जाऊंगा। ये ठीक भी होंगे तो फिर भी यही कहेंगे, क्योंकि दूसरों की सिंपैथी हासिल करना इनका वलीद मकसद होता है। बुर्ज मेज़ान लिब्रा वालों की अगर बात की जाए तो ये बीमारी से डरते हैं। ये किसी को ये नहीं कह सकते कि मेरी सेहत ठीक नहीं है। ये छुट्टी बीमारी से भागते हैं। अगर इनको छुट्टी आ जाए तो इनको लगता है कि ये बीमार हो जाएंगे। काम करना इनको ज़्यादा पसंद होता है। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो की अगर बात की जाए तो स्कॉर्पियंस जो हैं ये उस वक्त बताते हैं कि इनकी सेहत ठीक नहीं है जब वाकई इनकी हेल्थ ठीक नहीं होती, और अक्सर ख़राब हेल्थ में भी काम करते हुए पाए गए हैं। बुर्ज कौस सेजिटेरियस की अगर बात की जाए तो सेजिटेरियस वाले अफराद हमेशा ये कहेंगे कि मेरी हेल्थ ठीक नहीं है, और फिर काम भी सारे कर रहे होंगे, और दूसरे जो हैं इनको मना करेंगे कि आप मत करें, लेकिन इन्होंने करना होगा कि जी देखें मैंने अपनी ख़राब सेहत में भी क्या कुछ कर दिया। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन की अगर बात की जाए तो कैप्रिकॉन्स जो हैं इनकी हेल्थ अगर ख़राब हो तो ये ज़रूरत से ज़्यादा काम करते हैं, और दूसरों को ये कहते हैं कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप फिक्र ना करें, मैं कर लूँगा सारे काम या कर लूँगी। बुर्ज दल्व एक्वेरियस की अगर बात की जाए तो ये लोग ढंढोरा पीटते हैं अपनी बीमारी का, कि हल्की सी छींक भी आ जाए तो 3 दिन तक बताते रहेंगे कि मुझे 3 दिन पहले छींक आई थी। बुर्ज हूत पाइसिस की अगर बात की जाए तो पाइसिस वाले जब सुबह सोकर उठते हैं तो ये कहते हैं कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। जब दोपहर होती है तो ये कहते हैं कि मेरी इस वक्त भी तबीयत ठीक नहीं है, और जब सोने की बारी आती है तो कहते हैं कि मेरी तबीयत ठीक नहीं, मैं बहुत जल्दी सोने लगा हूँ या सोने लगी हूँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।